खिलाते नहीं, सिर्फ वीनस को खाने देते हैं। अपन बहुत वीनस का हैप्पी बर्थडे। हैप्पी Yes, बर्थडे। वीनस इज 4 years old। ये 4 ही हो गए? हाँ। Very young. आजा इधर पर्सी इधर। तू उसका कचरा मत खा, इधर आ, मैं बुला रही हूँ ना तेरे को। इसमें शक्कर तो होगी केक में। इधर पर्सी कर भी छुए। थोड़ा तो। ये पर्सी आजा। वीनस तेरा ही है। इसमें बाल कैसे लग गया? तेरा ही होगा। हटा। ये बाल हटा दे, ये बाल हटा दे। नन्नू को थोड़ा सा और तो दे।